वालेकुम वर्चुअल यूनिवर्सिटी में खुश आमदीद आज की एक और वीडियो और आज वीडियो में हम बात करेंगे आपके साथ कि डेट शीट बनाने के बाद आपने उसको चेंज कैसे करना है ज़ाहिर है आजकल डेट शीट बन रही है और अचानक से फिर किसी का कोई टेस्ट निकल आता है और किसी का कोई मसला निकल आता है तो फिर इसको चेंज कैसे करना है बनाने के बाद तो क्या डेट शीट चेंज हो सकती है जैसे बनाते हैं या कोई और तरीका है वो इनशाला इस वीडियो में डिस्कस करते हैं आपके साथ उससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अभी यू खानपुर और मैं आपको इसका यूट्यूब चैनल भी दिखा देता हूँ तक वीडियोस, तरह आप तरह की वीडियोस तक उसी सूरत में पहुँचेंगी जब आप इसको सब्सक्राइब कर लेंगे और ऐसी तमाम चीज़ें जो है ना वो इनशाला आप को नोटिफिकेशन के ज़रिए मिलती रहेंगी जब आप नोटिफिकेशन इसका ऑन कर लेंगे तो इसके ऊपर वीडियोस जो चल रही हैं वो आजकल अगर किसी ने डेट शीट अभी तक नहीं बनाई तो सबसे पहले तो वो अपनी डेट शीट बना लें ध्यान के साथ ध्यान से मुराद है कि अपनी मसरूफियात को मद्देनज़र रखते हुए अपनी डेट शीट बनाइएगा ताकि उसको चेंज ना करना पड़े क्योंकि चेंज फिर फीस के साथ होता है और उसका मैं प्रोसेस आपको बता देता हूँ दूसरी चीज़ ये है कि क्या आप किसी और सिटी में पेपर दे सकते हैं तो वो भी आ, हम चेक कर लेते हैं ठीक है मैं वो आपको सिंपल सा प्रोसेस बता देता हूँ अगर आपने अभी तक डेट शीट नहीं बनाई और उसके बाद आपको मैं बताऊंगा कि आपने अगर डेट शीट बना ली है कंप्लीट कर लिया तो फिर उसको चेंज कैसे करवाना है आ, डेट शीट डॉट वी डॉट ई डॉट के लॉगिन करेंगे और फिर तो मैं आपको सबसे पहले ये बता देता हूं कि आपने किसी और सिटी में डेट शीट कैसे बनानी है आप आईडी पासवर्ड से लॉगिन करेंगे अपने और ये जी इंटरफेस है यहाँ पे नाम आ रहा है चेंज एग्जाम सिटी लॉग आउट है स्टूडेंट बीसी ये उसका आईडी नेम और करंट एग्जाम सिटी कानपुर शो हो रहा है तो यहाँ पे नीचे अगर आए तो दो ऑप्शन है चेंज यूअर एग्जाम सिटी या मेक यूर डेट शीट अगर आप डेट शीट इसी सेंटर में बनाना चाहते हैं तो फिर मेक यूर डेट शीट और जो टॉपिक है हमारा उसके मुताबिक अगर हमने किसी और सिटी में देना है डिफॉल्ट सिटी और है और लेकिन आप कहीं और जाके पेपर दे रहे हैं तो फिर क्या करेंगे चेंज यूअर एग्जाम सिटी इसके ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो पेज ओपन होगा उसमें एग्जाम सिटी चेंज स्प्रिंग ट्वेंटी ट्वेंटी स्टूडेंट का आईडी होगा आपका नाम होगा फिर यहाँ पे लिखा होगा करंट एग्जाम सिटी करंट वही है जो बाय डिफॉल्ट होता है और अब ने अब आपने उसको करना है चेंज तो अवेलेबल uh, सिटीज़ इसके बाद यहाँ पे सिटीज़ हैं बहुत सारे हैं आलमोस्ट देख लें कितने हैं बहुत सारे सिटीज़ हैं ठीक है जिस भी सिटी में आप देना चाहें तो उसको क्या करेंगे आप सेलेक्ट करेंगे ठीक है मैं इसको फैसला बात कर लेता हूँ फॉर एग्ज़ाम्पल्स और फैसला बात करने के बाद मैंने यहाँ से इसको कन्फर्म किया और उसके बाद मैंने कन्फर्म माय एग्ज़ाम सीटी इसको क्लिक किया और यहाँ पे इसको मैंने ओके कर दिया अब देखें आ, करंट एग्ज़ाम सीटी यहाँ पे चेंज हो गया है और अब क्या करना है हमने अब इसी के ऊपर हमने जाना है और कुछ नया करने की बजाय हमने करना है मेक योर डेट शीट ठीक है अब चूंकि हमारा जो एग्ज़ाम सिटी चेंज हो चुका है अब हमने चूज़ योर एग्जाम सेंटर सी चेंज हो गया अब हमने वहाँ पे अवेलेबल जो हैं सेंटर्स जैसे ही वो इस लिस्ट को क्लिक करेंगे तो फैसलाबाद में मौजूद कैम्प जो हैं वह हमें शो हो जाएंगे कौन कौन से जो भी आप लेना चाहें उसको लेने के बाद आप कन्फर्म करेंगे ओके okay करेंगे और उसके बाद आप डेट शीट बना लेंगे याद रखें कि जब तक आप इसको आ, ऐसे करके सीटें ले के कन्फर्म नहीं करते सारी डेट शीट नहीं बना सकते तब तक आप जो है ना वो सिटी चेंज कर सकते हैं लेकिन जैसे ही आपने कोई भी पेपर सेलेक्ट कर लिया उसके बाद आप सिटी चेंज नहीं कर सकते आ, मैं आपको बताता हूं वापस बैक जाके ठीक है अब फिर बैक जाते हैं और यहां पर देखें अभी हमने ये देखें करंट एग्जाम सिटी पहले खानपुर था अब आ रहा है फैसलाबाद मैंने कोई डेट शीट नहीं बनाई जैसे सिटी चेंज किया अब दोबारा मैं सिटी चेंज कर सकता हूँ सेलेक्ट करता हूँ और इसको मैं कानपुर कर देता हूँ और कानपुर ने करने के बाद मैं इसको सेव कर देता हूँ और कन्फर्म माई एग्जाम सिटी ओके और देखें यहाँ पर अब कानपुर हो गया अब हम जो यहाँ पे आए हैं तो यहाँ कानपुर में जो कैंपस है उसके मुताबिक हम कन्फर्म करेंगे और उसके बाद फिर यहाँ पे डेट शीट अपनी सेट करेंगे ठीक है जी तो इस तरह ये होता है अब दूसरी चीज़ आ गई के आपने करना है कि अगर डेट शीट वो चेंज करना है तो फिर कैसे करना है उसके लिए आपने अपने आईडी और पासवर्ड से वी यू की साइट खोलनी है वी यू की साइट के ऊपर जाएंगे और उसके बाद आपने जाना है बिल्कुल नीचे कंटेक्ट में कंटेक्ट के बाद आप जाएंगे हेल्प में हेल्प के बाद आपने यहाँ से अदर दो ऑप्शन है वी यू स्टूडेंट या अदर आपने जाना है वी यू में वी यू स्टूडेंट और अपना आई डी से आपने इसको लॉग इन करना है आईडी पासवर्ड आप वही एलएमएस वाला यूज़ करेंगे और उसके बाद अगर ये लॉग इन ना हो तो फिर आप क्या करेंगे कि अपना ब्राउज़र चेंज कर लें यानी अगर क्रूम में कर रहे हैं तो आप एज यूज़ कर लें या किसी और में कर लें जो तो भी प्रॉब्लम्स आती है मैं उसको वीडियो को दरम्यान में काट नहीं रहा ताकि कोई स्किप भी ना हो जाए प्रॉब्लम तो अगर प्रॉब्लम आती है तो उसका सोलूशन भी साथ आपको बता ही जा रहा हूँ तो यहाँ पे आपने क्या करना है कि आईडी लगानी है पासवर्ड वही आपके एलएमएस वाला और इसको लॉग इन करना है ये देखें लॉग इन सक्सेसफुल हो गया क्रोम पे नहीं हो रहा था और अब आपने क्या करना है कि आपने एक टिकट जनरेट करना है वो आप करेंगे एग्जामिनेशन डिपार्टमेंट को क्लिक करेंगे और उसके बाद कंडक्ट में और फिर उसके बाद डेट शीट क्यूरीज यहाँ पे क्लिक करेंगे और जैसे ही डेट शीट क्यूरीज पे क्लिक करेंगे तो एक बॉक्स ओपन हो जाएगा जिसके अंदर आपने अपना प्रॉब्लम लिखना होता है आप लिख सकते हैं डेयर सर ड्यू टू पर्सनल इशूज़ आई वॉन्ट टू चेंज माई डेट शीट काइंडली रीसेट माई डेट शीट आई वॉन्ट टू मेक इट अगेन अब एक चीज़ याद रखें कि आपने यहाँ पे ये यह सबमिट करके लिखने के बाद आप यहाँ पे नीचे सबमिट कर देंगे और सबमिट जैसे ही करेंगे तो यहाँ पे आपका एक टिकट नंबर मिल जाएगा यहाँ पे दो टिकट शो हो रहे हैं तो वो तीसरा भी यहाँ पे आ जाएगा अब ये चीज़ याद रखें कि आपने जो है ना वो दोबारा से आके यहाँ लै चेक करना क्योंकि जैसे वो टिकट आप जनरेट करेंगे तो इस तरह यूनिवर्सिटी का नीचे मैसेज आ जाएगा कि डियर uh, स्टूडेंट्स आपकी जो डेट शीट है वो सिर्फ एक पेपर चेंज नहीं किया जा सकता आपकी सारी की सारी डेट शीट चेंज कर दी जाएगी यानी रीसेट कर दी जाएगी आपको फिर दोबारा बनानी होगी जिस कैंपस में आप बनाना चाहते हैं वहाँ पे सीट्स अवेलेबल होंगी या नहीं होंगी इसका फिर यूनिवर्सिटी को जिम्मेदारी नहीं होती तो आपने फिर इसको कन्फर्म करना है कि ठीक है जी आप इसको ना कर दें यानी कि एक मैसेज आपने करना है उसके बाद यूनिवर्सिटी ने आपको कन्फर्म कर, आपसे करना है कि ऐसा हो रहा है तो क्या कर दें आपने इसको कन्फर्म करना है तो फिर जाके वो डेट शीट को रीसेट कर देंगे और उसके बाद फिर आप डेट शीट को दोबारा बना लेंगे बाकी था इसकी फ़ीस का शेड्यूल जो फ़ीस का शेड्यूल चल रहा होता है यूनिवर्सिटी का यानी अभी कोई इसकी फ़ीस नहीं है जैसे चल रही है पाँच तारीख तक तो कोई फ़ीस नहीं होगी फिर उसके बाद पाँच उसके बाद फिर हज़ार और उसके बाद फिर आप चेंज नहीं कर सकते तो इस तरह आप चेंज भी कर सकते हैं और अगर किसी दूसरे सिटी में देना चाहते हैं अपने पेपर्स तो वो भी दे सकते हैं तो उम्मीद है कि ये चीज़ आपको समझ आ गई होगी और इन मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अल्लाह